बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद इकराम है और मैं E11 इस्लामाबाद का रहायशी हूँ। तो अरसा 3 साल से मेरे ये कमर में पेन था, दर्द था काफ़ी। तो पिछले अक्टूबर में मैंने चेकअप करवाया। तो उसके बाद डॉक्टर इब्राहीम आगा साहब हैं, कायरोप्रैक्टर कहते हैं अपने आप को, उनके पास मैं गया। उन्होंने MRIs कराई तो मेरे लोअर बैक में प्रॉब्लम थी। उन्होंने फिर मुझे बताया कि वो 15,000 रुपये पर सेशन लेंगे, जो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता था। तो मैंने फिर गूगल किया तो मुझे CPT का पता चला। इनको मैंने कॉल की तो इनका पता चला कि ये बहुत इकनॉमिकल 3,000 रुपये पर सेशन में ट्रीटमेंट करते हैं। तो फिर मैं इनके पास आ गया। मैंने इनसे 6 सेशन किए हैं और मैं अपने आप को बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आप लोग CPT विज़िट करें। जैसे कमर का दर्द, स्टिका का या इस तरह के इश्यूज़ हों आपको, आप इनसे कंसल्ट ज़रूर करें। कहीं भी इलाज कराने से पहले आप इनसे लाजमी रुजू करें। इंशाल्लाह बहुत जल्द और बहुत अच्छा फ़ायदा होगा आपको। शुक्रिया।